हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग ज़ीरो ऑयल कुकिंग में आलू मटर की सब्जी बनाने वाले हैं। और उसके लिए सबसे पहले हमें आलू और मटर को बॉईल करना होगा। चलिए हम लोग इसको उबाल लेते हैं। और जब तक मेरे ये आलू और मटर बॉईल होते हैं, हम बाकी का मसाला तैयार कर लेते हैं। हमारे जो मटर और आलू जो हैं वो बॉईल हो चुके हैं और इधर हमारी कढ़ाई जो है वो भी गर्म हो चुकी है। अब मैं इसमें 1 टीस्पून जीरा डालूंगी। आप चाहे तो इसमें राई भी डाल सकते हैं। सेम प्रोसेस उसका भी होगा कि हमें इसको तड़काना होगा जब तक कि इसमें क्रैकल्स ना होने लगे, जब तक हमें सेकना होगा इसे। चलिए मैंने इसमें जीरा डाल दिया है और अब मैं इसे चला देती हूँ थोड़ा सा, ताकि ये जीरा जो है वो भुन जाए अच्छे से। ये देखिए मैंने हिला दिया है इसे। ये देखिए आप इसमें सुन सकते हैं और देख भी सकते हैं कि इसमें तड़क तड़क की आवाज भी आने लग गई है। मीन्स हमारा ये जीरा है वो सिक चुका है। अब हम इसमें प्याज और लहसुन जो हमने काट के रखा है वो हम इसमें डालेंगे और इसे सेकेंगे अच्छे से। मैंने इसमें ये प्याज और लहसुन जो है वो इसमें डाल दिया है और सेम प्रोसेस है। हमें इसे जब तक चलाना है, इसे जब तक सेकना है जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। तो और जब ये इसका कलर चेंज हो जाएगा और गैस को हमें सिम पर ही रखना है लगातार चलाते हुए। उसके बाद ही हमें, जब ये जो प्याज है वो भूरे हो जाए, उसके बाद हम टमाटर और हरी मिर्च और अदरक जो हमने पीस के रखा हुआ है उसे हम इसमें मिक्स करेंगे। तो चलिए मैं आपको ये 2 मिनट तक अच्छे से इसे चला देती हूँ। उसके बाद मैं आपको इसका रंग बताती हूँ कि ये देखिए कि प्याज कैसा एक्चुअल में सिकना चाहिए। अब आप देख सकते हैं कि हमारे प्याज का कलर चेंज हो गया है और ये देख सकते हैं आप बिल्कुल। अब इसमें हमें टमाटर और हरी मिर्च और अदरक का जो पेस्ट हमने बनाया है वो हमें इसमें डालना होगा। चलिए मैं इसमें वो डाल देती हूँ। ये देखिए ये मैंने टमाटर का जो पेस्ट था वो मैंने डाल दिया है। देखिए और अब इसमें मैं सारे मसाले डालूंगी। मसाले में ये मैं हल्दी डाल रही हूँ। जैसा कि मैं आपसे हमेशा बोलती हूँ कि आप अपने हिसाब से मसाले डाल सकते हैं, जैसे आप रेगुलर सब्जी में डालते हैं। और ये हरा धनिया पाउडर में डाल रही हूँ। इसके बाद इसमें 1 पिंच हींग डाला है मैंने। टेस्ट बढ़ाने के लिए थोड़ा सा सौंफ पाउडर डाल रही हूँ मैं और ये गरम मसाला डाल रही हूँ मैं। और अब इसे मैं थोड़ा चला देती हूँ ताकि मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए और इसमें मैं अब सॉल्ट डाल रही हूँ। सॉल्ट आप अपने हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से आप डाल सकते हैं। मैं अपने हिसाब से डाल रही हूँ इसमें। और इसमें अब मैं थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी डाल रही हूँ टेस्ट को बढ़ाने के लिए। ये देखिए ये मैंने डाल दिया है।
और अब मैं इसमें कसूरी मेथी और साबुत धनिया जो था उसे मैंने क्रश कर लिया है, वो मैं इसमें मिला रही हूँ। ये देखिए। और अब हमें इसे, जो ये मसाला है, अच्छे से पकाना होगा। चलिए मैं इसे कवर कर देती हूँ और 5 मिनट इसे पकाती हूँ। अगर मुझे इसमें पानी की ज़रूरत लगेगी तो मुझे इसमें 1 टीस्पून डालना होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसके ऊपर कवर लगा दिया है और अब हमें इसे 5 मिनट के लिए मसाले को पकाना होगा। चलिए 5 मिनट बाद फिर बताती हूँ आपको कि मसाला कैसा तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं कि मेरा जो ये मसाला है वो पक चुका है। ये देखिए, ये आपको मैं दिखाती हूँ। देखिए, ऐसा लग रहा है जैसे ऑयल में ये मसाला पका है, बट ऐसा है नहीं। ये हमने और कहीं चिपका भी नहीं है ये मसाला। अब इसमें हमें जो हमने बॉईल करके मटर और आलू रखा था वो हमें इसमें मिलाना होगा। ये देखिए, मैं इसमें मिला रही हूँ। ये सारा मैं सारा इसमें मिला के आपको बताती हूँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि मैंने सारा जो है वो मिला दिया है। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ ताकि मसाला जो है वो अच्छे से इस पे मिक्स हो जाए मटर और आलू के साथ में। और इसकी जो ग्रेवी है वो आपके हिसाब से सेट कर सकते हैं। कई लोगों को बहुत ज़्यादा ग्रेवी चाहिए होती है और कहीं को थोड़ा इस टाइप की चाहिए होती है। अब हम इसे 2 मिनट ढक करके और पका लेंगे। ये इसमें मैं हल्का सा पानी डाल रही हूँ ताकि थोड़ा ये ग्रेवी और अच्छी बन जाए। ये देखिए, अब इसे हम 2 मिनट ढक के कवर करके इसे हम पका लेते हैं। उसके बाद हम इसमें धनिया की गार्निशिंग करेंगे और उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि हमारी सब्जी बनने के बाद कैसी दिख रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्जी को मैंने कवर करके रखा है और आप देख सकते हैं कि इसमें उबाल आ चुका है और मैं इसे अब थोड़ा सा चला देती हूँ। ये देखिए, हम देख सकते हैं हमारी सब्जी एकदम रेडी है और इसमें हम अब धनिया की गार्निशिंग करते हैं। इसमें ये मैं थोड़ा सा धनिया अभी डाल रही हूँ और थोड़ा सा धनिया मैं बाद में डालूँगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं आलू मटर की सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है। स्मेल भी बहुत अच्छी आ रही है और आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिए, ये बहुत अच्छी बनेगी, हेल्दी भी है ये। चलिए मैं फटाफट इसे सर्विंग बोल में डालती हूँ और आपको बताती हूँ कि कैसा टेस्ट है इसका। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मेरी आलू मटर की सब्जी 0 ऑयल में बन करके तैयार है। आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि नॉर्मली हम लोग ऑयल में बनाते हैं। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा एंड सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।